आप लोग फ्रेंड कैसे हो? अच्छे ही होगे। और मैं अभी सो के उठे हुए हैं। बज रहे हैं 7। 7 बज गए भैया। चाय पीने वाले आ जाओ, चाय बन रही है। कौन कौन पिएगा कमेंट में लिख के बताओ। जो चाय पिए, देखो बन रही है चाय। देखो चाय खोल रही है। पीने वाले आ जाओ, जो कोई पिए तो। और सब लोग बढ़िया हो? आप कैसे हो बताओ? राधे राधे।